घरेलू नुस्खे। मैं हिमा गुप्ता आप सबका स्वागत और अभिनंदन करती हूँ। मैंने एक गिलास गैस पर पानी रखा है एक बर्तन के अंदर। इसमें एक चुटकी सौंफ है, जीरा है, अजवाइन है, बड़ी इलायची का मैंने छिलका डाला है, थोड़ी सी हींग डाली है, मतलब ये गेहूं के दाने के बराबर। ये सब चीजें डालकर मैं इसको पका रही हूँ। थोड़ी सी दालचीनी हो गई इसमें। आपके पास जो जो भी सामान उपलब्ध है वो आप इसमें डाल सकते हैं। फिर इसका एक काढ़ा बनाइए। थोड़ा सा स्वाद अनुसार गुड़ डाल दीजिए साथ में। गुड़ नहीं है तो धागे वाली मिश्री डाल दीजिएगा। फिर इसका काढ़ा बनाइए। जब ये आधा पानी रह जाए तो इसको छानकर दिन में 2 बार सिप सिप करके आप इसको पीजिए। तो आपका गला, खांसी, जुकाम, सर्दी, ठंड लगना, गले में दर्द होना सबके लिए लाभप्रद है। बुखार आ गया है तो इसमें ग्लोई भी डाल दीजिएगा। इसमें थोड़ा मैंने दालचीनी का टुकड़ा भी डाला है। ये सब आप डालिए। और बुखार तेज है तो तुलसी के पत्ते साथ में ऐड कर दीजिएगा 4-5। तो ये आपके लिए बहुत ही अच्छा काढ़ा तैयार होगा और पीने में टेस्टी है। थोड़ा सा इसमें काला नमक और एक चुटकी सेंधा नमक डाल दीजिएगा साथ में, क्योंकि काला नमक और नमक जो होता है वो बलगम को फाड़ देता है आपके। वो डाल के इसको पकाइएगा। A few moments later. देखिए मेरा ये काढ़ा तैयार हो गया है। अब इसको गर्म ही सिप सिप करके पीना है। आप दिन में 2 बार ऐसा करें, आपको निश्चित लाभ मिलेगा।